विपुल साहब, आपके चाहने वाले ने आपको याद किया है जी। कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस्टर विपुल बॉस, आपकी गर्लफ्रेंड का कॉल आ रहा है, कृपया बात कर लीजिए। विपुल साहब, आपके बॉस ने कॉल किया है, कृपया करके बात को समझिए और फ़ोन उठाइए। मिस्टर विपुल, प्लीज़ पिकअप द फोन। आपके चाहने वाले ने आपको दिल से याद किया है विपुल जी, कृपया फ़ोन उठाइए, बात कीजिए।